साउंड का प्रॉब्लम एक बार देख लीजिए। एंटॉर्क का स्टार्टिंग का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम था, जो कि मैंने एक वीडियो में दिखाया था आप लोगों को कि मेरा ये जो पिकअप कॉइल का जो वायर जो है वो ख़राब है, तो एक्स्ट्रा वायर मैंने ऐसे लगाया है, देखिए। हाय गाइस एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों आज मेरे एंटॉर्क का थोड़ा सा काम करेंगे, और जैसे ही गाड़ी आपका 71,000 किलोमीटर क्रॉस हो चुका है, मैं दिखा देता हूँ कितना किलोमीटर चला। 71,591 किलोमीटर चला। तो जैसे ही आपका 71,000 किलोमीटर कंप्लीट हुआ, तो वैसे ही आपका गाड़ी का प्रॉब्लम जो है वो बहुत ज़्यादा आने लगा। तो पहली बात जो है, किलोमीटर जो है पहला खराबी इसमें आया है, ये सेंसर जो है ये ख़राब हो चुका है, और उसको भी सॉल्यूशन करेंगे। आज सॉल्यूशन मतलब इसको दिखाएंगे कि ये कैसे चेक किया जाता है, वो मैं दिखाऊंगा। और दूसरे बार आपका हैंडल का जो रेसर जो है वो भी ख़राब हो चुका है। और तीसरा बात जो है, स्टार्टिंग प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो रहा है गाड़ी में, और 108 का साउंड जो है वो भी बहुत ज़्यादा आ रहा है। मैंने एक शॉर्ट्स वीडियो में आप लोगों को दिखाया है। तो आज सारे चीज़ का सॉल्यूशन करेंगे। तो चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं, और चैनल में नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए इसका वीडियो शुरू करते हैं। तो पहले तो इसका फ्रंट बॉडी जो है उसको खोल लेंगे, और फ्रंट बॉडी को पूरा खोल लेंगे, क्योंकि हैंडल का प्रॉब्लम है, खट खट साउंड ऐसे आ रहा है। और उसके बाद साइलेंसर वगैरह खोलेंगे, 108 खोलेंगे, तो सारा चीज़ खोलेंगे। और थ्रोटल बॉडी भी गंदा हो चुका है, तो उसको भी क्लीनिंग करेंगे। और आपका पिकअप का भी इशू है, तो उसको भी सॉल्व करेंगे। तो जल्दी से सारा चीज़ जो है उसको खोल के लेते हैं। तो भी देखिए, आगे का जो पैनल है उसको खोल लिया है, और रेसर का जो बोल्ट है वो इधर में है, देख सकते हैं। तो उसको हम लोग सेंस नहीं करेंगे, क्योंकि सेंस मैंने पहले ही कर दिया था, तो लूज हो चुका है, तो उसको टाइट करेंगे। और उसके बाद इधर में देखिए, इधर में सारा सब कुछ हम लोगों ने खोल लिया है, देख सकते हैं। सीट को भी खोल लिया, और ये वाला पैनल जो है उसको भी खोल लिया है। तो अभी हम लोग थ्रोटल बॉडी को क्लीनिंग करेंगे। और ये है आपका फ्यूल सेंसर, जो मैं आप लोगों को बताया था, फ्यूल मीटर सेंसर जो है वो ये है। और उसके बाद 108 को भी देखना है, क्योंकि 108 का साउंड जो है वो बहुत ज़्यादा आ रहा है। तो पहले इंजन ऑयल को ड्रेन करेंगे, उसके बाद सारा सब कुछ खोलेंगे। और खोलने के बाद एक मैं सीज करके देखूँगा कि काम बनता है कि नहीं। तो पहले इसको खोल के लेते हैं, और इधर से इसको टाइट कर लेते हैं। तो पहले ये वाला काम जो है उसको करते हैं। तो जल्दी से इसको खोल के लेते हैं। देखिए, फैन को खोल लिया है, और उसके बाद मैग्नेटो को निकलना है, और उससे पहले इंजन ऑयल को ड्रेन करना है, और आपका साइलेंसर को भी खोल लिया, देख सकते हैं। तो अभी इसको खोलते हैं। ये खोलने का प्रोसेस मैंने बहुत बार दिखाई है, वीडियो नहीं देखा तो देख लेना, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या फिर आई बटन में भी आ रहा होगा। तो उसको जल्दी से खोल के लेते हैं। और खोलने के बाद 108 का जो प्रॉब्लम है उसको पहले सॉल्व करते हैं, उसके बाद थ्रोटल बॉडी वगैरह देखेंगे। तो एक वीडियो में ही सारे चीज़ जो है वो कवर हो जाएगा। तो वीडियो को एंड तक देखना, और वीडियो को एक लाइक कर देना। तो अभी इसको खोल के लेते हैं जल्दी से। तो अभी देखिए, सारा चीज़ जो है उसको निकल लिया है, और ये है मैग्नेटो, देख सकते हैं। तो उसको भी साफ़ करना है। तो अभी 8 mm के जितने भी सारे बोल्ट है उसको खोलना है, और उसके बाद ये जो कवर जो है वो निकल जाएगा। और उसके बाद 108 का हाल देखते हैं क्या है, क्योंकि मेरा बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा था। तो अभी इसको खोल के लेते हैं पहले। और इधर में एक हाफ मून की रहते हैं, जिसको आप लोगों को संभाल के रखना है, देखिए। तो अभी इसको खोल के लेते हैं। देखिए, पूरा सारा पार्ट जो है उसको हम लोगों ने खोल लिया है, और मेरा ये 108 है। और आपका 108 का जो नाट जो था वो लूज़ नहीं हुआ। 108 का ये देख सकते हैं, ये मेरा ख़राब हो चुका है, देख सकते हैं, निकल गया है पूरा। और इधर में देख सकते हैं पूरा ख़राब हो गया, जिसकी वजह से साउंड का जो प्रॉब्लम जो था वो बहुत ज़्यादा आ रहा था। तो अभी एक बार क्या करेंगे, ऐसे ही लगा के देखेंगे कि और कोई साउंड है क्या। ऐसे पैकिंग करेंगे, और उसके बाद इंजन ऑयल को डालेंगे, और फिर से गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। लेकिन एक बात मैं बता दूँ, ये बिल्कुल भी मत करना। मैं इसलिए कर रहा हूँ कि मैं जानना चाहता हूँ कि और किसी चीज़ का साउंड है कि नहीं। तो ऐसे एक बार लगा के देखते हैं कि साउंड का प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व होता है कि नहीं। सेल्फ काम नहीं करेगा, लेकिन आपका किक से स्टार्ट हो जाएगा। तो अभी इसको पूरा लगाते हैं अच्छे से। थोड़ा सा साफ भी करना है, क्योंकि पूरा लाल हो गया है, देख सकते हैं। और थोड़ा सा साफ करके इसको लगाते हैं। मेरा एंटॉर्क का स्टार्टिंग का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम था, जो कि मैंने एक वीडियो में दिखाया था आप लोगों को कि मेरा ये जो पिकअप कॉइल का जो वायर जो है वो ख़राब है। तो उसको मैंने कैसे लगाया है वो मैं दिखा देता हूँ। तो इधर में देख सकते हैं, ये एक्स्ट्रा वायर मैंने ऐसे लगाया है, देखिए। तो इधर से करके इधर में ऐसे लगाया है, देख सकते हैं। तो ये एक्स्ट्रा वायर लगाने के बाद मेरा स्टार्टिंग प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो चुका था, देखिए।
देखिए। तो आपका भी पिकअप कॉइल अगर इधर से वायर खराब है पिकअप कॉइल का, तो आप भी ऐसे जुगाड़ कर सकते हैं। देखिए ऐसा लगाना है और उसके बाद इसमें कपलिंग में ऐसा लगा देना है। देखिए तभी स्टार्टिंग प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगा। तो इसलिए मैंने दिखाया आप लोगों को, क्योंकि वीडियो में मैंने खोल के नहीं दिखाया था, तो आज मैंने खोल के भी दिखा दिया है। तो अभी इसको फिटिंग करते हैं और देखते हैं साउंड का प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व होता है कि नहीं। देखिए कॉइल को भी लगा दिया है और पिकअप कॉइल को भी लगा दिया है अंदर में, देख सकते हैं। तो दोनों से इसको लगा दिया। अभी मैग्नेटो को बिठाते हैं इधर में। देखिए मैग्नेटो को भी लगा दिया, पूरा टाइट कर दिया है और स्क्रू वगैरह हम लोगों ने पूरा लगा दिया है, क्योंकि ये नहीं लगाएंगे तो आपका घूमते वक्त ये ख़राब हो सकते हैं। तो अभी ये 2 वायर मैंने निकाला है, देख सकते हैं, और ये कपलिंग वगैरह है। तो इधर से कनेक्शन करते हैं और इंजन ऑयल को डालते हैं और फिर से गाड़ी को स्टार्ट करके देखते हैं कि साउंड का जो प्रॉब्लम जो था वो अभी भी आ रहा है क्या। मतलब मेरे को कंफर्म होना है कि वानो का ही साउंड था या फिर कनेक्टिंग वगैरह के भी साउंड था, तो कंफर्म होना था। तो इसलिए मैंने वानो को खोल लिया है। तो अभी स्टार्ट करके देखते हैं। लेकिन आप लोगों को और एक बार मैं बता देता हूँ, ये बिल्कुल भी मत कीजिएगा, मैं जस्ट आप लोगों को दिखाने के लिए ही कर रहा हूँ अभी। तो अभी इंजन ऑयल को डालते हैं और उसके बाद गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। देखिए सब कुछ लगा के गाड़ी को कर दिया है स्टार्ट, और साउंड का प्रॉब्लम एक बार देख लीजिए। तो देखिए अभी भी साउंड का जो प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व नहीं हुआ, मतलब आपका कनेक्टिंग का भी काम कराना होगा। तो ये ओनली वन वे का प्रॉब्लम नहीं है, ये कनेक्टिंग का भी प्रॉब्लम है। तो अभी क्या करना होगा, अभी आपका मैंने खोल के रखा था वन वे असेंबली, देख सकते हैं पूरा खोल के रखा था, तो उसको लगाना होगा अभी। और उसके बाद कनेक्टिंग को पूरा इंजन को बाहर निकल कर कनेक्टिंग को बनाना होगा। तो ये कनेक्टिंग का साउंड है, ये कंफर्म करने के लिए मैंने इसको खोल के रखा था। तो कनेक्टिंग को बनाना पड़ेगा, तभी ये साउंड का जो प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व होगा। तो गाड़ी ऐसे भी ज़्यादा चली हुई है, तो साउंड आना तो कॉमन सी बात है। 71,000 किलोमीटर कंप्लीट हो चुका है, तो साउंड तो आएगा ही। तो कनेक्टिंग को बनाना पड़ेगा, और कनेक्टिंग को कैसे बनाना है, पूरा फुल इंजन कैसे खोलता है, वो भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा, एक और वीडियो होगा। तो अभी बाकी जितने भी सारा काम है वो करते हैं। तो ये तो क्लियर हो गया, तो अभी नेक्स्ट जो काम है वो करते हैं। अभी सारा सब कुछ हम लोगों ने फिटिंग कर दिया है, और बाकी सब काम जो है वो एक नेक्स्ट पार्ट में आएगा। और इंजन रिबिल्ड का वीडियो बहुत ही जल्द आ रहा है। तो वीडियो चैनल के साथ जुड़े रहना, और वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक करना। और गाड़ी कितना चल चुका है वो भी मैं एक बार आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो देखिए 71,591 किलोमीटर, और फ्यूल सेंसर देख सकते हैं, ये प्रॉब्लम है। तो ये आप लोगों के साथ भी हो सकता है, तो ये घबराने की बात नहीं है, ठीक हो जाएगा। देखिए लिखा आ रहा है इधर में चेक फ्यूल सेंसर, देखिए। तो होप करता हूँ आपको वीडियो बहुत ज़्यादा अच्छा लगा तो एक लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।